सर्दियों का मौसम आ गया है, गर्म कपड़े सबने निकाल लिए हैं, लेकिन पानी अभी भी बाथरूम और किचन में ठंडा ही है। इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आई हूँ आज मैं आपके लिए, ये इंस्टेंट वाटर गीजर जो कि पोर्टेबल है। जी हाँ, इसे बाथरूम से उठा के किचन में भी ले जा सकते हैं। इसे सिर्फ आपको यहाँ पर एक बार प्लग इन करना है और 8 से 10 सेकंड में गर्मा गर्म पानी जो है आना शुरू हो जाता है। मानते हैं शायद आपके पास वो बड़ा वाला गीजर होगा जिसका बिजली का बिल भी बहुत बड़ा आता है, लेकिन ये इंस्टेंट पोर्टेबल गीजर आएगा इस पूरी सर्दियों में आपके काम, और किचन में अब ठंडे पानी से बर्तन नहीं धोने पड़ेंगे। इस गीजर में आपको मिलती है 1 लीटर की कैपेसिटी, क्योंकि 8 से 10 सेकंड में पानी गर्म हो जाता है। आप कितनी भी बाल्टियां पानी भर भर के आराम से नहा सकते हैं।